कैफियत होंगे व्यूअर। आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर नादर से नादर ब्रोच कोट फार्म डेरा गाजी खान से। बेसिकल इस वक्त मैं मोहम्मदपुर मंडी पे मौजूद हूँ। यहाँ पे आप दोस्तों को विज़िट कराएंगे। पूरी मंडी की मालूमात आज आप दोस्तों के साथ हमने शेयर करनी है। आपने मेरे साथ जोड़ के रहना। नादर ब्रोच कोट फार्म कभी भी आप दोस्तों को मायूस नहीं करेगा अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा यहाँ पे वीडियो लगाने का यही मकसद है कि आपको मंडी की मालूमात हो जाए, रेट के मुतल्लिक, और यहाँ पे कितने तादाद में जानवर आते हैं और कौन सी नस्ल इस मंडी पे पाई जाती है, किस जगह पे ये मंडी वाक़या है और इस मंडी का क्या ही टाइम टेबल है। पूरी मालूमात जानने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना है और बेल आइकन पर प्रेस करना है, ताकि इस तरह की हर आने वाली नई वीडियो बआसानी बसूलत आप दोस्तों का हमारी वीडियो की रसाई होती रहे। तो मैं आपको जितने भी यहाँ पे व्यापारी हजरात हैं सभी से आपको मिलवाऊँगा और अल्हम्दुलिल्लाह रेट के मुतल्लिक आपको गाइड करूँगा। ये मंडी ज़िला राजनपुर के शहर मोहम्मदपुर में वाक़ है। हर सोमवार वाले दिन, हर पीर वाले दिन यहाँ पे मंडी वाक़ होती है, हफ्ते में एक मरतबा। और इस मंडी का जो टाइम टेबल है सुबह 7 से लेकर दोपहर 12-1 बजे तक। उसके बाद जितने भी यहाँ के मकामी हजरात हैं या जितने भी पैर से आए हुए व्यापारी हजरात हैं सभी अपने सफ़र की तरफ रमा दमा हो जाते हैं। तो मैं आपको फ्रंट कैमरे से दिखा रहा हूँ, अब आपको मैं ले चलूँगा बैक कैमरे से। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक एक व्यापारी से कोशिश करूंगा मैं आपको उससे मिलवाऊंगा। तो रेट के मुताबिक आपको गाइड करूंगा। बड़े ब्रीडर बकरे 2 दांत, 4 दांत, 6 दांत वो भी दिखाऊंगा और अल्हम्दुलिल्लाह इससे आगे इससे छोटे भी दिखाऊंगा 2022। तो पूरी मंडी की मालूमात आज आप दोस्तों के साथ हमने शेयर करनी है। ये रेज़ का रखना सवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस रेज़ को रखना, पालना, सामना, देखना सवाब अल्हम्दुलिल्लाह। इस सुन्नत नबवी है। 2022 की कुर्बानी के लिए रखना चाहें या न्यू फार्म के लिए बकरियां रखना चाहें तो अल्हम्दुलिल्लाह आप या मेरे फार्म का विज़िट करें या आपको जो मंडी सस्ती और अच्छी नज़र आए उस मंडी का विज़िट करें। मेरा मंडियों पे विज़िट कराने का यही मकसद होता है कि आपको मंडी की जानकारी हो जाए, रेट के मुतल्लिक और जानों के मुतल्लिक। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको रोकूँ ठोकूँगा नहीं कि जो भी मंडी आपको सस्ती और अच्छी नज़र आए उस मंडी का विज़िट करें। पर आप ये रेज़ के रखें, ज़रूर रखें, ये सुन्नत नबवी है। इस रेज़ को रखना सवाब अल्हम्दुलिल्लाह। आप अपनी हैसियत के मुताबिक रखें, अपनी गुंजाइश के मुताबिक रखें अल्हम्दुलिल्लाह। और जो मंडी आपको सस्ती और अच्छी नज़र आए आप उस मंडी का विज़िट करें। और अल्हम्दुलिल्लाह मंडी पे जानवर ख़रीदने से पहले आपने ये बात ज़हन में रखनी है कि जानवर ख़रीदने से पहले जानवर को चेक करना है, उसके बाद आपने रेट वगैरह तय करना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बातें होती रहेंगी। मैं आपको मज़ीद मालूमात आप दोस्तों के साथ शेयर करूंगा और मैं इनसे एज वगैरह पूछूंगा, दांत वगैरह देखेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और एक एक व्यापारी से कोशिश करूंगा आपको मिलवाऊंगा, रेट वगैरह पूछूंगा। तो अब मैं आपको ले चलूँगा बैक कैमरे से। उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप आए हमारे चैनल पर, पहली मरतबा मेरी वीडियो देख रहे हैं, पहली मरतबा हमारे चैनल पर आए हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे यूट्यूब चैनल नादर ब्रोच कोट फार्म को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल लेकर पर प्रेस करें, ताकि इस तरह की हर आने वाली नई वीडियो बआसानी बसूलत आप दोस्तों मेरी वीडियो की रसाई होती रहे। तो अल्हम्दुलिल्लाह आए मैं आपको ले चलता हूँ बैक कैमरे से। तो आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। अब ले चलता हूँ बैक कैमरे से, दिखाता हूँ आपको एक बैक कैमरे से मंडी का मंजर। सबसे पहले पाकिस्तान जनूबी पंजाब की सबसे बड़ी मंडी, आला नस्ल के यहाँ पे आपको वाइट गुलाबी बकरे मिलेंगे। ब्रीडर टैप 2022 की कुर्बानी के लिए टैडी और अबलग कम तादाद में यहाँ पे आते हैं। मुंदरे भी आप यहाँ पे आपको मिलेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह आप रेट वगैरह चेक करें, आप मेरे साथ जोड़ कर रहें। वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है, आपको मज़ा आएगा अल्हम्दुलिल्लाह हमारी वीडियो देखने में। और यहाँ पे मैं जितने भी व्यापारी हजरात आए हुए हैं सभी से कोशिश करूँगा मैं आपको एक एक से मिलवाऊँगा और रेट वगैरह पूछेंगे एक एक व्यापारी से। और 2 दांत, 4 दांत, 6 दांत, यहाँ पे ये जो फ्रंट से आप देख रहे हैं ये जितने भी हैं ये ब्रीडर बकरे हैं। 2 दांत, 4 दांत, 6 दांत, इसी तरह माशाल्लाह। शौक के लिए रखना चाहें तो वैसे भी माशाल्लाह ये रिज़्क़ रखना सवाब है। ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो आए मैं आपको ले चलता हूँ इन व्यापारियों से, आपको मिलवाऊंगा अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आप मंडी का विज़िट करना चाहते हो लोकेशन सेंड किया, अगर मेरे फार्म पे आप विज़िट करना चाहते हो तो मेरे फार्म पे हर तरह की सहूलत आपको मैसर होगी। पाकिस्तान के जितने छोटे बड़े शहर हैं हर शहर की हर तरह की लोडर गाड़ी वगैरह मिलेगी। और अल्हम्दुलिल्लाह तो आपको पाकिस्तान के जितने छोटे बड़े शहर हैं हर शहर की हर तरह की लोडर गाड़ी वगैरह मिलेगी। तो हर तरह हर नस्ल मिलेगी। मंडियों की निस्बत आपको 3 से 5 हज़ार फी जानवर सस्ता मिलेगा और अच्छा मिलेगा, गारंटी शुदा चीज़ें मिलेंगी अल्हम्दुलिल्लाह। आप ज़रूर हमारे फार्म का विज़िट करें, मज़ा आएगा आपको हमारे फार्म पे
जानवर देखने में और विज़िट करने में अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी आपसे बार बार यही रिक्वेस्ट होती है अल्हम्दुलिल्लाह, जितने भी हमारे फ़ैन हमारे भाई हैं, तो आपको जानवर चाहिए आप खुद हमारे फार्म का विज़िट करें, खुद हैं जिसमें आप खुद आते हो तो उसमें हमारी ज़िम्मेदारी बहुत ही कम हो जाती है। जो दोस्त आ सकते हैं मोस्ट वेलकम, सो बिस्मिल्लाह। जो दोस्त मजबूर हैं आप परेशान ना हो, अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ पे भी बैठे हैं जहाँ पे भी खड़े हैं, सिर्फ आप कॉल करें, आपको जानवर दिखाना और आपके घर तक जानवर पहुँचाना वो मेरी ज़िम्मेदारी होगी अल्हम्दुलिल्लाह। चीज़ वो मिलेगी जो आप दोस्तों को दिखाई जाएगी, किसी किस्म का धोखा फराड नहीं होगा, जानवर मेरा दो बदल नहीं होगा। और ये देखिए माशाल्लाह, तो आए वीडियो का आगाज़ करते हैं। मैं आपको एक एक व्यापारी से मिलवाऊंगा और एक एक से रेट वगैरह पूछेंगे। और ये देखिए माशाल्लाह ब्रीडर बकरे खड़े हुए हैं, 2 दांत 4 दांत 6 दांत इसी तरह माशाल्लाह। और ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही VIP हेल्दी माशाल्लाह। और ये इस भाई से मैं पूछूंगा, इसके पास ये 4 दाने खड़े हुए हैं, बहुत ही हेल्दी माशाल्लाह। और इससे मैं पूछूंगा दांत वगैरह किस तरह है और रेट क्या है। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब। भाई साहब कितने बकरे हैं आपके पास? 4। इनके दांत में किस तरह है? 2 हैं 4 हैं? 2 दांत है 2 खीरे हैं। अच्छा, दो दांत है 2 खीरे हैं। क्या प्राइस है इनकी? 85,000। 85,000 के हिसाब से फैनली चारों के चारों जो दोस्त लेना चाहे, खीरे भी और 2 दांत 75,000। 75,000 माशाल्लाह। एक एक करके दिखाएं थोड़ा सा। और ये देखिए नंबर 1 पे 2 दांत कौन से हैं? ये जो जिसकी दुम ब्लैक है ये दोनों 2 दांत में, और ये दोनों जो हैं वो खीरे हैं अभी दांतों में। उम्र में बराबर है माशाल्लाह, तकरीबन ये भी कुछ दिनों में 2 दांत हो जाएंगे। ब्रीडर माशाल्लाह ज़बरदस्त क्वालिटी में। ये देखिए आगे और अभी आपको मिलवाएंगे और व्यापारी से। अस्सलाम वालेकुम बाबा। बाबा क्या मांग रहे हो इस बकरे का? 65,000। दांतों में किस तरह है? 65,000 सही रेट मांगा है। यहाँ पे कोई फॉल्ट है, क्या मसला है? हाँ, इसके पूरे में फ़र्क है, एक बड़ा है छोटा है। तो फैनली कितने का दोगे? फैनली मंडी की क्या सूरत हाल है? मंडी की हाल डाउन है, तेज़ है? डाउन है। कितने जानवर बेचे हैं आप? 3 बेचे हैं। मुनाफा मिला है माशाल्लाह। और ये देखिए इसका 65,000 मांग रहा है, फैनली करा है 50,000। ये भी आपका है? अच्छा, ये दूसरे बंदे का है। तो दूसरे बंदे से आप मैं मिलवाऊंगा अल्हम्दुलिल्लाह। जितने भी मैं कोशिश करूंगा, जितने भी यहाँ पे व्यापारी हज़रात है सभी से आपको मिलवाऊंगा और एक एक से रेट वगैरह आप पूछेंगे। और ये देखिए माशाल्लाह सभी हैवी ब्रीडर और एक से बढ़कर एक माशाल्लाह। तो कुछ अनासर आपको मंडियों पे खड़े होके कहते हैं ये जानवर हमारे हैं, मंडियों वाले जानवर मंडियों वाले व्यापारियों के। यहाँ पे मेरे जानवर भी आए हुए हैं, मैं तो आपको नहीं कहा कि ये मेरे हैं, ये मेरे हैं। और जो मेरे जानवर आएंगे कैमरे के सामने तो वो आपको मैं कहूँगा कि हमारे फार्म के जानवर हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ इस वीडियो में। आप वीडियो को मुकम्मल देखें और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और कमेंट में अपनी राय भी ज़रूर देनी। और ये देखिए माशाल्लाह इस भाई के पास ये जोड़ा है, पता 3 है, कितने है मैं इससे पूछूंगा। अस्सलाम वालेकुम भाई। हेलो हेलो भाई, क्या मांग रहे हो? 1,60,000 जोड़ी का 1,60,000। फाइनल कितने की दोगे जोड़ी? एक बात करें 1,20,000। 1,20,000। यहाँ पे इसका सौदा भी हो रहा है। ये देखिए ये यहाँ पे मैं और मजीद इनसे कुछ नहीं पूछूंगा क्यों, जो इनका सौदा हो रहा है तो बीच में मैं टाँग अड़ाना नहीं मुनासिब समझता। ये भी आपका है? ये इसकी क्या डिमांड है? 1,80,000। दांतों में किस तरह है? दांतों में 6, 1,80,000। और इसका फाइनली क्या बताओगे? हेलो, और उसका सौदा हो रहा है सॉरी, जिसकी वजह से मैं और नहीं पूछना मुनासिब समझूंगा। और ये देखिए माशाल्लाह एक से बढ़कर एक अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए यहाँ पे जितने भी आपको कैमरे के सामने नज़र आ रहे हैं सब ब्रीडर माशाल्लाह। और ये देखिए बीतल में उस जोड़ी का तकरीबन सौदा हो रहा है। यहाँ पे ये देखिए सौदे इस तरह होते हैं। लेने वाला कहता है कि जितना भी चीज़ सस्ती मिलेगी तो फ़ायदा होगा, बेचने वाला कहता है 1000 के बजाय मुझे 2 मिल जाए। तो इसी तरह ये होता रहता है हर मंडी पे। इस भाई साहब के पास ये बकरा है, पानी पिला रहा है इसको। गर्मी तो नहीं है, पानी की पिला रहा है। अस्सलाम वालेकुम। क्या मांग रहे हो इस बकरे का? अच्छा, आपका नहीं है, किसी और का ये कह रहा है। और माशाल्लाह इंसानियत के नाते ये इसकी माशाल्लाह पानी पिला रहा है, प्यासा समझा होगा इसने, तो अच्छी बात है माशाल्लाह, सवाब है। ये आपके हैं? ये भी इसके नहीं है, आप पानी की पिला रहे हो?
आपको मजदूरी देते हैं? अच्छा, लोग ये मजदूरी देते हैं इसको कि पानी पिला दे हमारे बकरों को। ये वहाँ से नलके से ले आता है। और इस भाई से मैं पूछूंगा, इसके पास ये ब्रीडर खड़ा हुआ है सिंगों में माशाल्लाह, दांतों में किस तरह है, इससे ज़माना इसकी पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या मांग रहे हो उसका? 70,000 दांतों में? 2 दांत होने के काबिल है या हो गया है? बस हो गया है समझो। फाइनली कितने का दोगे? फाइनल कह रहा है 60,000। मंडी की क्या सूरत हाल है? तेज है डाउन है पहले की निस्बत? सही है माशाल्लाह। कितने जानवर सेल किए हैं? 15-16 कह रहा है सेल किए माशाल्लाह। फिर तो अच्छी मंडी है। तो ये देखिए माशाल्लाह, ये भी खड़े हो, इनके मलकान इधर उधर है, कुछ सौदा शुदा ढूंढ रहे हैं या व्यापारियों को कैल मुतमैन कर रहे हैं। और ये देखिए माशाल्लाह, ये एक लाट खड़ा हुआ, मैं इससे पूछूंगा, इनका मालिक जो है इनके साथ खड़ा हुआ है, इससे मैं पूछूंगा ये क्या डिमांड कर रहा है। दांतों में तकरीबन मुझे लग रहे हैं जो खीरे होंगे, अलबत्ता 1-2 दाना होगा जो 2 दांत होगा। और ये देखिए माशाल्लाह। अमोल्ला, ये आपके हैं? क्या मांग रहे हो इन 6 बकरों का? 60 दांतों में किस तरह है? खीरे हैं। उम्र क्या है? 7 साल के होंगे? 7 महीने जी, 7 महीने 7-8 महीने के? 7-8 महीने कह रहे हैं इनकी एज है। वैसे तो मुझे लग रहे हैं बड़े हैं। फाइनली कितने के दोगे? 6? एक बात करें जी, 47,000 जी 47,000 यानी 47 कह रहे हैं। फैमिली प्राइस 47 फी बकरे के हिसाब से। और ये देखिए ये बिक गया है जिसका सौदा हो रहा था। और ये देखिए ये अब पैसे भी ले चुका है। तो और से भी आपको मैं मिलवाऊंगा अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, ये जोड़ा है आपका? क्या मांग रहा है जोड़े का? 1,45,000। दांतों में किस तरह है? दोनों 4 दांत। थोड़ा खुला कर दें, साइड पे हो जाए। और ये देखिए मंडी पे जानवर ख़रीदने से पहले आपने ये बात ज़हन में रखनी है कि पहले जानवर चेक किया करें, उसके बाद रेट वगैरह तय क्या करें। 1,45,000 जोड़ी का मांग रहा है। फाइनली कितने का दोगे भाई? 1,20,000 60 के हिसाब से माशाल्लाह। दांतों में 4 सही रेट मांगा है भाई ने, फाइनली भी सही बताया। तो आगे मैं आपको 2022 की कुर्बानी वाले भी दिखाऊंगा। यहाँ पे छोटे हैं, फिर बड़े ब्रीडर वहाँ पे हैं, और यहाँ पे हैं थोड़ा छोटे हैं उम्र में, यानी कि 10 महीने वाला, 11 महीने वाला और साल वाला, इसी तरह। इससे आगे मैं चला जाऊँगा तो फिर 8 महीने वाला, 7 महीने वाला, इसी तरह। अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको पूरे जानवर दिखाऊँगा, जितने भी यहाँ पर जानवर आए हुए हैं और जितने व्यापारी हजरात आए हुए हैं, मैं कोशिश करूँगा आपको एक एक से मिलवाऊँगा। और इससे पहले ये चाचे का लाट कटा हुआ है, इससे मैं आपको मिलवाऊँगा। अस्सलाम वालेकुम बाबा। बाबा कितने बकरे हैं आपके पास? 9 बकरे। क्या डिमांड मांग रहे हो? खीरे हैं सभी? अच्छा, क्या मांग रहे हो? 60,000 फाइनल बताएं। 55 उम्र कितने हैं इनकी? 10-11 महीने के है ना? हाँ 10-11। फाइनल कितने के? 55 ज़्यादा है बाबा, कुछ डिस्काउंट करें। 55,000 10-11 महीने वाले बकरे। ये देखिए माशाल्लाह, प्रिंटू में भी हैं और वाइट गुलाबी भी है। ये देख रहे हो, ये वाले हैं माशाल्लाह 9-10 दाने। तो यहाँ पे ये देखिए, ये भी लाट खड़ा हुआ है, ये भी 10-11 महीने वाला। और इस भाई से मैं प्राइस पूछूंगा। अबलक वाले माशाल्लाह प्रिंटू वाले ज़बरदस्त बकरे। भाई अस्सलाम वालेकुम, क्या मांग रहे हो? 45। कितने दाने हैं? 8 दाने हैं। 45,000 के हिसाब से फाइनली कितने के दोगे? फाइनल 35,000 कह रहे हैं फाइनल। ये बकरे हैं इस भाई के पास। उम्र इनकी 9 से 10 महीने, 10 से 11 महीने, इस तरह इनकी उम्र है। और बहुत प्यारे बकरे हैं। और ये देखिए माशाल्लाह, एक ये भी सेट खड़ा हुआ है, लाट खड़ा हुआ है। इसमें मुझे लगता है कुछ 2 दांत होंगे, कुछ खीरे होंगे, इसी तरह मैक्स में हैं। तकरीबन कुछ 14-15 दाने, 16 बकरे हैं भाई कह रहा है। तो इस भाई से मैं प्राइस पूछूंगा ये क्या डिमांड मांग रहा है। बड़े बकरे हैं और डबल हड्डी में बकरे हैं। इसमें 2 दांत कितने हैं? 2 बकरे कह रहा है 2 दांत हैं। तो चल के मैं आपको इनसे मिलवाता हूँ, इनकी ज़बानी आप खुद सुने। अस्सलाम वालेकुम भाई। अब साहब कितने बकरे हैं? 16 बकरे हैं। 16 बकरे। क्या डिमांड मांग रहे हो? 42,000 के हिसाब से। 2 दांत कितने हैं? 2 बकरे। और फैमिली कितने के दोगे? एक बार पूरा लाट? पूरा लाट 32,500 32,500 के हिसाब से माशाल्लाह। 32,500 मुनासिब रेट भाई ने बताया। 16 बकरे जिस दोस्त को चाहिए कह रहे हैं 32,500।
डब्बा लड्डी में मोटे ताज़े बकरे हैं, बड़े बकरे हैं और 2 दांत भी इसमें हैं और एक बकरा सिर्फ सिंगू में है, बाकी मोने बकरे हैं। 16 बकरों का लाट है। और यहाँ पे ये देखिए माशाल्लाह, ये भी देखिए, ये भी लाट खड़ा हुआ है। ये भाई आपका है, क्या मांग रहे हो इस लाट का? इसका 45 में। कितने बकरे हैं? ये 6 बकरे हैं। फाइनली कितने के दोगे? 6 के 6? 38.5। 38.5। मंडी की क्या सूरत हाल है? मंडी सही है। सही है। कितने बकरे सेल किए हैं? एक दो फाइनल क्या बताया? 38.5। 38.5। साढ़े क्या यार, 5 इधर या उधर, जो या 38 करें या 40 करें। और ये देखिए 2 दांत कितने हैं जी? सब खीरे हैं। सब खीरे हैं, ये कह रहे हैं। और ये मंजर देखिए मंडी का, वहाँ पे परिंदे हैं। और ये देखिए माशाल्लाह बड़ी, बहुत ही बड़ी मंडी है। यहाँ पे जितने भी आपको दिखाए हैं मैंने मेल ही दिखाए हैं, फीमेल नहीं दिखाए इस वीडियो में। तो आपको ले चलते हैं, मैं आपको और व्यापारी से भी मिलवाऊँगा अल्हम्दुलिल्लाह। तो जितने भी यहाँ पे व्यापारी हजरात हैं सभी से मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको मिलवा रहा हूँ। और ये देखिए ये छोटे, फिर 3 महीने वाले, 2.5 महीने वाले। और ये देखिए ये तो इस कुर्बानी पे तैयार भी नहीं होंगे, छोटे रहेंगे। वैसे लोग लेते हैं सवाब के लिए कि ताकि पलते रहेंगे और इस नियत के लिए, और पालते रहेंगे तो बड़े होंगे तो ज़ाहिर है रेट भी ज़्यादा हो जाएंगे, बिक जाते रहे कोई नहीं जाते। और ये देखिए ये लोग देखें अभी यहाँ से रवाना हो रहे हैं, ये बड़े जानवर हैं, बच्चे और बच्चियाँ वगैरह। यहाँ पे ये देखिए यहाँ से ये लोग अब जा रहे हैं, जो दूसरे शहरों से लोग आते हैं तो वो आप अपने सफ़र की तरफ रवाना है। मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ के व्यापारियों का मैसेज है और यहाँ का विज़िट आप दोस्तों के लिए, हमारी बातें, हमारी वीडियो आप दोस्तों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारे यूट्यूब चैनल नादर ब्रोच कोट फार्म को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर आने वाली नई वीडियो आसानी बसूरत आप दोस्तों को हमारी वीडियो की रसाई होती रहे। तो इस वक्त मैं आप दोस्तों इजाज़त चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल से वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर मेरी वीडियो मेरे फेसबुक पेज से मेरी वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी फॉलो करें और लाइक करें और दोस्तों के साथ हमारी वीडियो शेयर करें। और ये देखिए, चलो मैं लास्ट में इस भाई से पूछूंगा, ये छोटे छोटे खड़े हैं, ये क्या डिमांड कर रहा है? मेल है फीमेल है? अस्सलाम वालेकुम भाई। तबलोचे नाम से उमर भाई, क्या मांग रहे हो उनका? 2 पट्ठन, 2 मादी हैं, 4 नारा, 4 नार। क्या मांग रहे हो? 6 का 16,000। 16,000। फाइनली कितने के दोगे? 12,500। 12,500, 12,500। 2.5-3 महीने एज है, 2 फीमेल हैं और बाकी मेल है। आपके सामने है 6 पीस टोटल। ये देखिए माशाल्लाह, ये आदमी कह रहा है कैमरा मेरी तरफ भी घुमाएं। चलो ये देखिए, किसी की दिल आज़ारी नहीं करते हम। और ये देखिए माशाल्लाह, ये 2 बच्चे हैं इस हाजी साहब के पास। इससे पूछेंगे ये डिमांड क्या मांग रहा है, मंडी की क्या सूरत हाल है, इनकी ज़बान की थोड़ी। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, क्या मांग रहे हो भाई साहब? 30,000 मांग रहे हैं। 30,000 की जोड़ी, दोनों नर हैं? दोनों नर। कितने जानवर सेल किए? मंडी की क्या सूरत हाल है आज? बस कारोबार ठंडा है। अच्छा, अल्लाह वारे से, अल्लाह पे तवक्कल करें। अच्छा, ये फाइनली कितने की दोगे जोड़ी? ये जोड़ी 28,000 की। 28,000 माशाल्लाह। और ये देखिए ये जोड़ी आई सब के पास है, 28,000 कह रहा है। उम्र इनकी 3 महीने, दोनों हैं वाइट। क्वालिटी पे आप खुद सोचें, जो क्वालिटी है, जितने गुड़ होगा उतने मीठा होगा, ये आप खुद भी समझते हैं। तो राज़ी हो आप? लोगों को क्या मैसेज है जानते हैं? मंडी क्या सूरत है? मंडी मार रखन सुन्नत सवाब है, बिल्कुल सवाब है, ये ना सुन्नत नबवी है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। तो आप क्या मैसेज देना चाहते हो बाबा? नहीं तस्वीर गिनी पीछे फिरता। अच्छा, इसकी भी ले लेते हैं। पट्ठे हाँ, वो कह रहे हैं मेरी पट्ठे भी दिखा दो। और ये देखिए माशाल्लाह, यहाँ पे इसकी ये खड़ी हुई हैं, ब्लैक वाली भी हैं, सादी सी है। और चलो दिखा देता हूँ मैं आपको। ये देखिए, एक तो अच्छी है माशाल्लाह, गुलाबी है, बाकी ये कपला ये भी ठीक है। ये वाली ब्लैक, ये दोनों साइडों पे चलेगी, कसाब पे चलेगी। अस्सलाम वालेकुम, क्या मांग रहे हो इन तीनों का? 12,500। 12,500 जी फाइनली 11,11 में दे देंगे। 33,000 में तीनों। जी 33,000। उम्र क्या है इनकी? उम्र इनकी 3 महीने। 3 महीने। सही, वेरी गुड, पट्ठे में देखो खूबसूरत माशाल्लाह, अच्छी चीज़ें हैं, अच्छी सुभान अल्लाह। और मैं उम्मीद करूँगा हमारी वीडियो, हमारी बातें और दोस्तों का मैसेज, दोस्तों की ज़बान जो आपने सुनी है
और यहाँ का विजिट, यहाँ के व्यापारियों का मैसेज आप दोस्तों को हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर हमारी वीडियो आप दोस्तों को अच्छी लगे तो आप हमारे यूट्यूब चैनल नादर ब्रोच कोट फार्म को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन पर प्रेस करें, ताकि इस तरह की हर आने वाली नई वीडियो आसानी बस तो आप दोस्तों मेरे वीडियो को रसाई उतरे। ये पर्ची का रोला अभी जा रहा है, ये देखिए रोका हुआ है, ये पर्ची लेंगे तब आगे जाने देंगे। हमारे फार्म पे कोई पर्ची का कोई इस तरह का मामला नहीं होगा। अल्हम्दुलिल्लाह आप इस जो कि हमारे फार्म का विजिट करें, आपको अच्छे जमे मिलेंगे, मुनासिब दामों में, हर तरह की सहूलत मैसर होगी। पाकिस्तान के जितने छोटे बड़े शहर हैं, हर शहर के हर तरह की लॉटरी कार्ड वगैरह मिलेगी। और इस वक्त मैं आप दोस्तों से जा चूँगा इंशाल्लाह ज़िंदगी बाकी तो जल्द अगली वीडियो आप दोस्तों के साथ होगा। इस वक्त दीजिए तो अपने ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिए। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। नादर ब्रोच कोट।